गौरी की ममता। हरियालीपुर गांव में गौरी नाम की एक प्यारी गाय रहती थी। उसका बछड़ा मोती उससे बहुत प्यार करता था। गौरी में खास बात यह थी कि वह अपने दूध से गांव के सभी छोटे छोटे जानवरों की भी सेवा करती थी, जैसे खरगोश, बिल्ली के बच्चे और एक घायल लोमड़ी का बच्चा। मोती को पहले बुरा लगा, लेकिन मां ने समझाया, ममता बांटने से बढ़ती है। यह बात मोती को समझ आ गई। अब वह भी मां की तरह सबकी मदद करने लगा। गौरी सबके लिए ममता की मिसाल बन गई। सीख: ममता और सेवा सबसे बड़ा गुण है।